ये लड़का नदी किनारे आता है और आने के बाद पानी को सूंघता है। उसके बाद ऐसा इस नदी किनारे क्या बनाती है जिसको देखने के बाद आप भी बोलोगे वाह। ये व्यक्ति नदी किनारे एक गड्ढा खोदता है और गड्ढा खोदने के बाद उसमें एक रेप बनाने लगता है। नदी के पानी को एक पाइप लगाकर उस गड्ढे में भरने देता है। यह जानने से पहले कि इस लड़के ने नदी किनारे ऐसा क्या बनाया है। अगर आप प्रभु श्री राम को मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ कमेंट में ये बताएं कि आपको इस लड़के का जुगाड़ पसंद आया या नहीं। लड़के को गड्ढे से बड़ी बड़ी मछलियाँ मिलती हैं, वो सारी मछली लेकर घर चला जाता है।